अगली बड़ी खबर चौमू से आपको देते, जहां पर अतिक्रमण हटाने के दौरान यहां पर मलबे से मिला एयरगन। चौमू में अतिक्रमण की कार्रवाई से लेकर जानकारी आपको दे रहे हैं और अवैध निर्माण पर बुलडोजर कार्रवाई सुबह से जारी है। पुलिस की मौजूदगी में अवैध निर्माण पर बुलडोजर यहां चला है। 24 लोगों को नोटिस के बाद नगरपालिका की कार्रवाई संतोषजनक जवाब नहीं मिलने पर सामने आई है। चौमू में मस्जिद के पास अतिक्रमण को लेकर हुए विवाद और पथराव की इस घटना के बाद प्रशासन ने सख्त कार्रवाई की है। अवैध निर्माण पर बुलडोजर एक्शन सामने आया है। 24 आरोपियों की दुकानों पर नोटिस चस्पा किया गया और 3 दिन में जवाब मांगा गया, जिसकी अवधि 31 दिसंबर को पूरी हो चुकी है। नोटिस का संतोषजनक जवाब नहीं मिलने की स्थिति में नगर परिषद किसी भी समय बुलडोजर कार्रवाई यहां पर की जा रही है। और बड़ी अपडेट यह है इस मामले में कि मलबे से मिला है एयरगन। यहां पर अतिक्रमण हटाने के दौरान मलबे से एयरगन मिला है। तस्वीरें आपके सामने रख रहे हैं। तो चौमू में ये अतिक्रमण की कार्रवाई जो जारी है, अवैध निर्माण पर कार्रवाई सुबह से चल रही है और इन सबके बीच ये बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं कि अतिक्रमण हटाने के दौरान मलबे से ये एयरगन मिला है। कौन यहां लाया, किसने ये एयरगन यहां पर रखा? जो एयरगन आपने पुलिस थाने भिजवा दी है, क्या वो आइडेंटिफाई हुई किस जगह से मिली, किस मकान से मिली या किसकी होगी? नहीं, वो खुले में जो मलबा पड़ा था और जो अतिक्रमण हट रहा था उसी मलबे में ही मिली है वो तो। और एयरगन है, इसलिए ज़्यादा इतना पैनिक होने की आवश्यकता नहीं। क्या ये कोई लाइसेंसी कैटेगरी का हथियार है? नहीं, इसमें लाइसेंस की जरूरत नहीं है। एयरगन है, वो लाइसेंस की आवश्यकता नहीं। पुरानी दिख रही है या यूज्ड है या फ्रेश होगी? यूज्ड दिख रही है, पुरानी दिख रही है देखने में। और ज़्यादा गहराई से मैंने उसको वॉच नहीं किया, पर वो पुरानी है और वहाँ मलबे में मिली है, तो एयरगन है, ये चीज़ है। अब यूजेबल भी है तो एयरगन है, इसलिए उसमें कोई आर्म्स एक्ट की श्रेणी में तो आती नहीं, आर्म्स की श्रेणी में नहीं आती। कोई और दूसरा भी हथियार किसी तरह का कहीं पर मिला है? नहीं, मीट शॉप पे जिस तरह के ये काटने के हथियार रखते हैं? नहीं ऐसा कुछ। वो तो जो होता है, जो रूटीन की जो आवश्यक चीज़ें होती है वो तो है ही है। और इसी पर हमारे सहयोगी हैं, ज्यादा जानकारी लिए इस वक्त शशि मोहन इस वक्त मौजूद हैं। ज्यादा जानकारी लिए शशि मोहन आपके पास में आ रहे हो, जरा बताएं। अभी आप बातचीत कर रहे थे, पुलिस के एक अधिकारी मौके पर मौजूद रहे, उन्होंने कहा कि कोई घबराने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ एक एयरगन है। लेकिन अब तक पता चल पाया है कि एयरगन किसकी है, कौन यहाँ रख कर गया है या रह गई है, क्या अपडेट है? देखिए, अभी एयरगन के मालिक का तो पता नहीं चल पाया है, लेकिन पुलिस सिर्फ यही कह रही है कि ये मलबे में मिली है। और मलबा कई मकानों का हटाया गया है, कई दुकानों का हटाया गया है। तकरीबन 2 दर्जन को नोटिस दिए थे। उन नोटिस में जो संतोषजनक जवाब नहीं मिले या जहां से जवाब नहीं मिले, जिनका अतिक्रमण था, कुछ नॉनवेज बेचने वाली दुकानें भी थी। अब ये किसकी है ये आइडेंटिफाई नहीं हो सका है, लेकिन पुलिस ने अलग अलग जगह फोटोग्राफी और रिकॉर्डिंग करवाई है। उसको देख करके पुलिस इस चीज़ की तस्दीक करने की कोशिश करेगी कि एयरगन किसकी है। बहरहाल पुलिस सिर्फ इतना कह रही है कि ये कोई बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाली, बड़ी डैमेज करने वाली हथियार नहीं है, इसलिए इतना पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन चौमू में अभी देखिए, आज जुमे का दिन है, नमाज का वक्त है। अब धर्मावलंबी अपने अपने तरीके से इबादत करते हैं, तो वो इबादत भी कर रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं उसी कलंदरी मस्जिद पर, जहाँ पर 1 सप्ताह पहले रात को पत्थर हटाने को लेकर के विवाद हुआ था। यहाँ नमाज का समय चल रहा है और ये जो सीमा है मस्जिद की, यहाँ देख सकते हैं आप, ये तार से बॉर्डर की हुई है। वो बॉर्डर की सीमा में ये मस्जिद है। उसके बाहर ये कुछ नल के कनेक्शन लगाए हुए थे। यहाँ ये पत्थर थे और इस जगह कुछ रेलिंग लगाने का काम हो रहा था, जिसको आपसी सहमति से हटा लिया गया था। और वो आपसी सहमति से जब पत्थर हटा लिए गए थे, उसी रात यहाँ रेलिंग लगाने की कोशिश हुई और जिसको पुलिस ने डिस्पर्स कर दिया। ये वही इलाका है जो मुख्य बस स्टैंड के आसपास का है। यहाँ जो एसटीएफ है, उस एसटीएफ के जवान मौजूद हैं। चूँकि आज यहाँ नगर परिषद की कार्रवाई की गई अतिक्रमण हटाने की, और नगर परिषद की तरफ से पुलिस का जाब्ता मांगा गया था सहयोग के लिए, जिससे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया जा सके किसी तरह की कोई परिस्थिति हो तो। और जो एसएचओ हैं प्रदीप शर्मा, उन्होंने बताया कि स्थानीय लोगों का भी सहयोग था जो पूरा एक्शन हुआ उसमें, और कहीं पर कोई बड़ा विरोध नहीं हुआ। एक जगह सड़क के बीच में दीवार थी, जहां जरूर कुछ महिलाओं ने ऐतराज़ जताया, लेकिन उनको भी समझा करके हटा दिया गया। अभी ये चौमू का कस्बा है जहां आमद रफत बिल्कुल शांति से रोज़मर्रा की तरीके से चल रही है। कैमरा पर्सन निर्मल आपको दिखाएंगे। यहाँ से तकरीबन 40-50 मीटर की दूरी पर वो जगह जहाँ से पुलिस का एक्शन शुरू हुआ,
और नगर परिषद की ये कार्रवाई और पुलिस की ये कार्रवाई, दरअसल इसका कारण जब हम देखते हैं तो इसके कारण में पुलिस ने कहा कि कुछ असामाजिक तत्व थे जिन्होंने पथराव किया, जिन्होंने माहौल बिगाड़ा, और ऐसे लोगों को चिन्हित किया गया। जिन मकानों की छतों पर पत्थर थे उन मकानों को चिन्हित किया गया, और अभी ये कार्रवाई तकरीबन अंतिम दौर में। यहाँ आसपास की जो भी मस्जिदें हैं उसमें जो नमाजी हैं वो आए हुए हैं, नमाज पढ़ने का काम चल रहा है, लेकिन यहाँ पुलिस पूरी मुस्तैदी से इसलिए तैनात है जिससे कि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति ना बिगड़े और जाब्ता अलग अलग जगह अपने तरीके से जहाँ। शुक्रिया आपका शशि मोहन तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो इस मामले को लेकर अपडेट हम दर्शकों तक आगे भी पहुंचाते रहेंगे, और इस बीच आगे अगली बड़ी खबर आपको देते चले। यहाँ पर आपको बताते चले कि किस तरीके से जो घटना सामने आई है, यहाँ पर आपको हम ये भी बता रहे हैं कि मस्जिद के पास हुए अतिक्रमण को लेकर हुए विवाद और पथराव की इस घटना के बाद प्रशासन की कार्रवाई। लेकिन ये बड़ी खबर आप जान लीजिए, इस बीच बांसवाड़ा से सामने आ रही है। बांसवाड़ा से ये बड़ी खबर है जहां पर शराब के लिए रकम नहीं देने पर जानलेवा हमला किया गया है। बांसवाड़ा से बड़ी खबर है, भतीजे पर कुल्हाड़ी से हमले करने का आरोप लग रहा है। सदर थाना इलाके के जानामेड़ी गांव की ये घटना बताई जा रही है। हमला कर भतीजे ने चांदी का कड़ा लूट लिया। चाचा को जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है। घायल की हालत गंभीर बनी हुई है। बांसवाड़ा से बड़ी खबर है ये। पुलिस अब घटना की कर रही है जांच। तो पुलिस आरोपी भतीजे की तलाश में जुटी हुई है। बांसवाड़ा से बड़ी खबर, जानलेवा हमले में जो चाचा है वो घायल हो गया, और यहां शराब के लिए रकम नहीं देने पर जानलेवा हमला किया गया चाचा पर। भतीजे पर आरोप है कुल्हाड़ी से हमला करने का। और अगली बड़ी खबर झुंझुनू से, परिवहन विभाग में फर्जी बैकलॉग का मामला। जिले में 659 वाहनों का भौतिक सत्यापन पेंडिंग है। केवल 205 वाहन हैं ऐसे वाहन परिवहन दफ्तर पहुंचा। यहां गैर हाजिर वाहन मालिकों को अंतिम नोटिस दिया गया। सत्यापन नहीं होने पर आरसी सस्पेंड की गई। नष्ट वाहनों का फर्जी बैकलॉग दिखाकर यहां वीआईपी नंबर आवंटन पर यह कार्रवाई हुई है। यहाँ आई है, कुछ एक कमियां मिली हैं तो वो उसमें अपने इंस्पेक्शन का जो फॉर्मेट है उसमें लिख दी है। अब उसके ऊपर बाद में छटनी करके कार्रवाई की जाएगी। आज भी 20-25 गाड़ियां हो रही हैं, इनका और अभी निरीक्षण होना है। के बाद मुख्यालय के इंस्ट्रक्शंस हैं। अभी फिलहाल एक बार और नोटिस देंगे, और उसके बाद भी अगर नहीं आते हैं तो जैसे मुख्यालय के इंस्ट्रक्शंस होंगे आरसी निरस्त करने से संबंधित, तो आरसी निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी। और इसी पर हमारे साथ सहयोगी रविंद्र इस वक्त जुड़ चुके हैं। रविंद्र, ये कार्रवाई जो सामने आई है वीआईपी नंबर आवंटन मामले पर, इसको लेकर क्या जानकारी है? बिल्कुल, जो झुंझुनू डीटीओ के द्वारा लगातार ये कार्रवाई की जा रही है कि जो नष्ट वाहनों का फर्जी बैकलॉग दर्शाकर नई गाड़ियों को पुराने वीआईपी नंबर आवंटन करने के मामले में परिवहन विभाग है वह लगातार काम कर रहा है। इसमें परिवहन विभाग के द्वारा जो भौतिक सत्यापन में 659 गाड़ियां थी, उनमें से मात्र अभी 205 गाड़ियों का सत्यापन हो पाया है, जबकि शेष जो संचालकों की अनुपस्थिति ने फर्जीवाड़े की आशंका की ओर जो गहरा अंदेशा व्यक्त किया है। ठीक है, शुक्रिया आपका रविंद्र तमाम जानकारी के लिए।